तो दोस्तों आज फिर मौसम बिल्कुल ख़राब है और मैं अपने केज में गया तो जैसे ही केज में गया तो सारे परिंदे इधर उधर भागने लगा। तो देखा तो इधर फिंच और डव इधर बैठा हुआ। यार हमारे एक ही डव है और यहाँ पर इसने 2 अंडे दिए हैं। यार ये मारते इसलिए आप दिखा नहीं सकते। यार लव बर्ड्स का टाइम था बच्चे निकालने का, अभी तक इसने नहीं निकाला है। 4 का 4 अंडा ऐसे ही पड़ा हुआ है।